अस्सलाम वालेकुम गाइस, की हाल चाल है? ठीक है तुहाडा? आइयो जी तुहानूं असीं अपने सैटअप बर्ड्स सैटअप का विजिट करांदे आ। आइयो जी, ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ माशाअल्लाह फैंसी बर्ड्स है। ठीक है, आइयो जी, अगे आइयो, अगे लियाओ जी। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਬਲੈਕ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਨ। ਇਹ ਦਾਵੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह, ऊपर नहीं जाना। ਇਹ देखो जी, ਇਹ ਅਮਰੀਕਨ ਦਾ ਪੇੜ ਆ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਲੈਕ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਾਈਟ ਅਮਰੀਕਨ ਦਾ ਪੇੜ। ਲੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਂਡੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆਂਡੇ ਵੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪੇੜ ਨੇ ਅੱਗੇ ਆਇਓ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੈਕੋਬਿਨ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਜੇ ਪੇੜ ਸ਼ਰਾਜ਼ੀਆ ਦਾ। ਇਹ ਥੋੜੀ ਵੀਡੀਓ ਲਿਆਓ ਜੀ, ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦਿਖਾਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੋਹੜੀ ਸ਼ਰਾਜ਼ੀ ਫੁੱਲ ਸਾਈਜ਼। ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਮਰੀਕਨ ਨਕਾਬਪੋਸ਼। हेलो जी, ए माशाल्लाह खूबसूरती अल्लाह पाक की कुदरत देखो जी। ए देखो कितना प्यारा खूबसूरत पीस है। ए पेड़ आ, ऐसे सेल भी करी दे आ। अगर किसी दोस्त नूं चाहिए हो ना इन्हां दा बच्चों का पेड़, रिंग ब्रीड आ, अच्छी ब्रीड उन्हें मिल जाएगी। ये तुहानूं दिखांदे जी परिंदिਆਂ ਦਾ जोड़ा। ठीक है, ए माशाल्लाह ए साडे को अमेरिकन बिग साइज ए ब्लैक विच पेड़ माशाल्लाह आंडे दिते ने इन्होंने भी। ठीक है, असी अपने सैटअप ते विजिट करन आए सी कि चलो तुहानूं भी दिखा दईए। ए माशाल्लाह ए साडे कोल नकाबपोश जैकोबिन। ए चेक करो, इन्होंने आंडे नहीं दिते हैगे। ते ए जे माशाल्लाह साडे कोल एक होर ब्राउन दे विच जैकोबिन नकाबपोश जिन्हों कहते हैं, माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी है। इन्होंने भी एग अंडे उतारे ने। साडे को वाइट विच जिन्हों गुब्बारे कहते हैं, माशाल्लाह। ए देखो ये क्वालिटी चेक करो, ये भी माशाल्लाह साडे को होंदे आ। इन्होंने एग नहीं दिते। ठीक है, यह बच्चों का पेड़ आ माशाल्लाह तैयार हो रहा है। यह फिर साढ़े को आ गया 5 नंबर खाने दे विच। 5 नंबर खाने दे विच साढ़े को ब्लैक का फिर अमेरिकन का पेड़ आ गया। ठीक है, आई हुई फिर दिखाते हैं तुहानूं अगले। यह माशाल्लाह साढ़े को यह भी अमेरिकन का पेड़ आई, ये भी अमेरिकन का पेड़ आई। अपने सैटअप से दाना पान आए हैं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। देखो जी साडे को दूरबीन का पेड़, इस कबूतरां नूं दूरबीन कहा जाता जी। यह दूरबीन का पेड़ आ माशाल्लाह, बड़ा ही अच्छा तो खूबसूरत। उस तो बाद ए साडे वड्डे पेड़ ने चिक्स दिता ही बच्चा माशाल्लाह। एक है बच्चा, ये एक है। ये दोनों आपस लड़ते थे, इस वास्ते लहदा लहदा इन्होंने बंद किया है। आइयो जी तुहानूं अगले दिखाते हैं। अच्छा 8 नंबर 10 नंबर हो गया। ए माशाल्लाह जी, ए चेक करो जी, ए 11 नंबर। यह भी माशाल्लाह साडे कोल जैकोबिन का पेड़। यह 12 नंबर अमेरिकन का पेड़। यह 13 नंबर। यह भी साढ़े को माशाल्लाह जैकोबिन का पेड़ है। देखो अच्छी क्वालिटी विच। ये भी साढ़े को अच्छी क्वालिटी विच आई। यह देखो, यह भी देखो जी, यह साढ़े कोई मैगपाई का पेड़, बड़ा ही अच्छी क्वालिटी विच।
ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਰ ਬੁਖਾਰਿਆ ਦਾ ਪੇੜ, ਇਹ ਵੀ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਅੱਛੀ ਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਇਹ ਨਸਲ है बड़ी अच्छी है, इंपोर्टेड ब्रीड नस्ल है। ਇਹ ब्लैक ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਬੁਖਾਰਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਜੀ ਅਮਰੀਕਨ ਲੱਕੇ, ਇਹ ਵੀ ਆਂਡਿਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ। ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਜੈਕੋਬਿਨ ਦਾ ਪੇਅਰ ਆ ਗਿਆ 21 ਨੰਬਰ ਪੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਟੌਪ ਕੁਆਲਿਟੀ, ਅੱਛੀ ਕੁਆਲਿਟੀ। ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫੇਰ ਜੈਕੋਬਿਨ ਦਾ ਪੇਅਰ ਆ ਗਿਆ ਵਾਈਟ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਜੋੜਾ ਅਮਰੀਕਨ ਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਆਂਡਿਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੀ ਆ ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ।